इन कैमरास और ड्रोन के चलते 3 लाख रुपए का नुकसान हो गया। तो रात के 2 बजे अचानक मेरी आंख खुलती है तो मैं देखता हूँ कि मेरी छोटी बहन पढ़ाई कर रही है। कहीं मैं सपना तो नहीं देख रहा और यहाँ पर ये अकेली नहीं पढ़ रही, साथ में म्याऊ म्याऊ भी है। वैसे तुम्हारे हिसाब से म्याऊ म्याऊ कौन सी क्लास में होगी? सुबह सुबह उठ के मैं कॉलेज के लिए निकलता हूँ क्योंकि अगर मैं आज नहीं गया तो मेरा कॉलेज से नाम ही कट जाएगा। और यहाँ पहुंचकर मैं देखता हूँ कि यूथ पार्लियामेंट हो रही है। स्कूल टाइम में मेरा भी इन चीजों में मन लगता था, लेकिन पता नहीं स्कूल टाइम के बाद मुझे ये चीजें इंटरेस्टेड क्यों नहीं लगती। लेकिन तभी मुझे मिक्की भाई का फोन आता है तो मैं और वो उनकी मोस्टर थार में बैठकर घूमने के लिए निकल जाते हैं। और हाँ, मैं भी एक कार लेने वाला हूँ। जल्दी से कमेंट करके बताओ मुझे कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए। मिक्की भाई, ये सब यूज करना तो आता है ना? यूं भी तुझे तो आता होगा। पैसा बर्बाद पहन चो।